कफ सिरप माफिया शुभम जायसवाल की मुश्किलें बढ़ी। नमस्कार, आप देख रहे हैं वी एक्सपर्ट न्यूज और मैं हूं संचिता। कोडिन युक्त कफ सिरप की अवैध तस्करी से जुड़े करोड़ों के नेटवर्क पर अदालत ने शिकंजा कस दिया है। लखनऊ जिला अदालत ने फरार आरोपियों शुभम जायसवाल और विकास सिंह नरवे के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किए हैं। फरवरी 2024 में सुशांत गोल्फ सिटी थाने में दर्ज एफआईआर की जांच के दौरान दोनों के नाम सामने आए थे।